आहाहाहा, ये देखो ये है कोबरा। ओ माय गॉड, कितना खतरनाक और लंबा कोबरा है। आज हम इस कोबरा में पानी भरेंगे और पूंछ काटते हैं। पूंछ काट, ये क्या है? कोबरा के अंडे? नो नहीं नहीं नहीं। चलो जब तक हम इसमें पानी भरते हैं तुम इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दो। तो नलका चालू करते हैं और ये पानी भरने लगा। देखो देखो देखो, कोबरा के पेट में अंडे फूलने लगे हैं क्या भाई? नहीं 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 नहीं, ये तो पानी भर रहा है। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, कोबरा का पेट कितना मोटा होता जा रहा है। कोबरा को खींचे थोड़ा ताकि पानी आगे बढ़े। ओ ओ ओ ओ ओ, देखो देखो देखो, कोबरा पूरा भर चुका है पानी से और अब ये कोबरा के मुंह में पानी आने वाला है। ये कोबरा कितना मोटा और कितना बड़ा। ओ माय गॉड, ये तो एनाकोंडा बन चुका है। ओ माय गॉड गाइस, कितना बड़ा कोबरा है। मुझे लगता है कोबरा फटने वाला है। वाह, कितना बड़ा कोबरा है। मुझे लगेगा फटेगा फटेगा फटेगा। तो फट गया। ओ तो जल्दी से इसे लाइक करो और देखो कोबरा को उठाकर देखते हैं। हालत पतली।